चालाक कछवा। एक खूबसूरत जंगल में एक होशियार और चालाक कछवा रहता था जिसका नाम स्पीडी था। स्पीडी अपनी तेज जहानत और जल्दी सोचने की सलाहियतों के लिए मशहूर था। हालांकि वो आहिस्ता चलता था, लेकिन इसकी चालाकी ने इसे जंगल में इज्जत और एहतराम दिलाया था। एक दिन एक फखरी हरी नाम का खरगोश सबको दौड़ के चैलेंज करने लगा। हरी अपनी तेज रफ्तारी के लिए जाना जाता था और खुद को बहुत दिखाने का शौक था। मैं जंगल का सबसे तेज जानवर हूँ। इसने ऐलान किया। मैं किसी भी चैलेंज को कबूल करूंगा। जंगल के जानवरों ने हिचकिचाहट का मुजाहरा किया, लेकिन स्पीडी, जो अपनी अक्ल के लिए जाना जाता था, इसने चैलेंज कबूल करने का फैसला किया। मैं दौड़ूंगा हरी। हरी ने बुलंद आवाज में हंसकर कहा। एक कछवा मेरे साथ दौड़, ये तो बहुत आसान होगा। दौड़ का वक्त अगले दिन मुकर्रर किया गया। तमाम जानवरों ने जमा होकर उन दोनों गैर मुतवक्के हरीफों को देखने का लुत्फ उठाया। जब दौड़ शुरू हुई तो हरी तेज रफ्तार से दौड़ता चला गया, जबकि स्पीडी बहुत पीछे रह गया। हरी ने अपनी फतह पर एतमाद किया और दौड़ के दरमियान में ही एक नींद की कैलूला करने का फैसला किया। इसी दौरान स्पीडी आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा, इसका एक मुस्तकिल रफ्तार बरकरार रखते हुए। इसने सोए हुए हरी के पास से गुजरकर बगैर किसी नजर डाले अपने रास्ते पर तवज्जो दी। जब वो इख्तितामी लाइन के करीब पहुंचा तो जानवरों ने इसकी कोशिशों की तारीफ की। हरी बेदार हुआ और देखा कि स्पीडी इख्तितामी लाइन के करीब पहुंच चुका है। वो परेशान हो गया और तेजी से दौड़ा, लेकिन देर हो चुकी थी। स्पीडी ने इख्तितामी लाइन उबूर कर ली और दौड़ जीत ली। जंगल में खुशी की लहर दौड़ गई और सब ने चालाक कछवे की तारीफ की। हरी शर्मिंदा लेकिन इज्जत देने वाले अंदाज में स्पीडी के पास आया। तुम दुरुस्त थे स्पीडी, रफ्तार सब कुछ नहीं है, चालाकी और इस्तिकामत भी इतनी ही अहम है। स्पीडी ने मुस्कुराते हुए कहा। शुक्रिया हरी, ये तेज तरीन होना नहीं है, ये सबसे बेहतर करने और ना हार मानने की बात है। इस दिन के बाद हरी ने इस्तिकामत और चालाकी की कदर करना सीख ली। इसने अपनी रफ्तार पर फख्र करना बंद कर दिया, बल्कि स्पीडी की अक्ल और अज़्म की तारीफ करने लगा। और स्पीडी जंगल में एक प्यारे किरदार के तौर पर याद रखा गया, जो सबको सिखाता था कि आहिस्ता और साबित कदमी भी कामयाबी दिला सकती है। और इस तरह जंगल ने चालाक कछवे से एक अहम सबक सीखा।